चलिए आज देखते हैं भारत में चलने वाले 3 फेमस ट्रैक्टर। अगर इनमें से आपका भी कोई फेवरेट ट्रैक्टर है तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कर देना। हाँ, तो नंबर 3 पर आता है महिंद्रा 575 DI। इसमें आपको 2730 सीसी का 4 सिलेंडर डीजल इंजन मिलता है जिसका प्राइस है 7 लाख रुपए। नंबर 2 पर आता है स्वराज 855 DT। इसमें आपको 3307 सीसी का 3 सिलेंडर डीजल इंजन मिलता है, इसका प्राइस है 8 लाख रुपए। नंबर 1 बताने से पहले अगर आप भी बजरंगबली के सच्चे भक्त है तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कर देना। नंबर 1 पर आता है जॉन डियर 5310। इसमें आपको 2400 सीसी का 3 सिलेंडर डीजल इंजन देखने को मिलता है, इसका प्राइस है 9 लाख रुपए।